सिर्फ 1 चम्मच इसे खा लो और आपकी कितनी भी पुरानी सर्दी, खांसी, जुकाम, सूखी खांसी हो या फिर आपके फेफड़ों में बहुत ज़्यादा बलगम जमा हुआ है, गीली खांसी है जो आपको बहुत ज़्यादा रात और दिन परेशान कर रही है। इस बदलते मौसम में कभी आपको ठंड लगती है तो कभी गर्मी लगती है और आपके गले में दर्द, कंटिन्यू छींक आना, यहाँ तक कि आपकी बहती नाक भी रुकने का नाम नहीं ले रही है। तो इनमें से अगर एक भी समस्या आपको बहुत ज़्यादा है, आपकी हड़कल बहुत ज़्यादा रहती है शरीर में, तो आज की वीडियो आपको ज़रूर देखनी है और देखना ही नहीं है, इसे अपने ज़िंदगी में अप्लाई भी ज़रूर करना है। ये आपकी बहुत ही ज़्यादा फ़ायदेमंद रेमेडी साबित हो सकती है। क्यों? कि देखिए, हम सर्दी खांसी में जब दवाई लेते हैं तो उससे हमारा जो बलगम होता है ना, जो कफ होता है, वो हमारे फेफड़ों में चिपक जाता है, जिससे हमें उस समय तो बहुत ज़्यादा आराम लगता है, लेकिन बाद में ये हमें बहुत ज़्यादा तकलीफ़ देने लगता है। तो आपको अगर देसी नुस्खे अपनाते हैं ना, तो इससे आपकी सर्दी खांसी तो जाती ही जाती है। साथ ही साथ अगर आपको बहुत पुरानी अस्थमा की दिक्कत है या दमा की दिक्कत है या फिर आपकी खांसी रुकती नहीं है, आपको महीनों हो गए दवाई खाते-खाते, 1-2 दिन लगता है आप सही हो, दूसरे दिन लगता है फिर से बीमार हो गए हो, तो ये सारी समस्याएँ आपकी जड़ से ख़त्म हो जाती हैं। तो चलिए, इस रेमेडी को बनाना कैसे है वो आप देख लीजिए। और इसको बनाना जितना आसान है उससे ज़्यादा इसको इस्तेमाल करना और भी ज़्यादा आसान है। तो यहाँ पर मैंने लिया है इस तरह का एक जाली वाला बर्तन और उस पर 2 हरी इलायची और 5 लौंग रख दी हैं फूल वाली, भूनने के लिए। हमें इन्हें एकदम भूज लेना है, बिल्कुल एकदम काला हो जाना चाहिए, ये अंदर तक हमारी भुज जानी चाहिए, चाहे फिर वो लौंग हो या फिर इलायची हो। तो देखिए, जो भी चीज़ पहले भुज जाती है उसे आप निकालते जाइए। देखिए, जैसे कुछ लौंग पहले भुज जाएंगी, इलायची को थोड़ा सा टाइम लगता है क्योंकि इलायची अंदर तक भुजना है। तो हर चीज़ अंदर तक बिल्कुल भुज जानी चाहिए। ये मत सोचिए कि ये जल गई हैं या फिर ये हो गया तो अब तो इसका कोई काम ही नहीं रह गया। मेन काम तो इनका ये अभी होगा, क्योंकि जब ये अंदर तक भुन जाती हैं, इसकी जो राख होती है ना, वही हमारी खांसी, सर्दी को आराम देने में बहुत ज़्यादा मदद करती है। तो लौंग हमारी पहले भुन गई हैं, तो लौंग को हम निकाल लेते हैं। इलायची में थोड़ा-सा टाइम है, तो इलायची को भून लेते हैं। तो इसी तरीके से देखिए, हम कुछ चीज़ें भूजेंगे जो बारी-बारी से हम भूजते जाएँगे। कंटिन्यू कोई भी चीज़ एक बार में नहीं रखी जाएगी। अब हमने लिया है 1 इंच का अदरक का टुकड़ा और इसके भी पतले-पतले स्लाइसेस करके इसको भी हम इसी जाली के ऊपर रख देंगे और इनको भी हम बिल्कुल बढ़िया तरीके से भून लेंगे। इस तरीके से भूनना है कि इन सब की बिल्कुल राख हो जानी चाहिए। आपको इन्हें बिल्कुल भी कच्चा नहीं रखना है, फिर चाहे वो अदरक हो, चाहे फिर वो इलायची हो। तो यहाँ पर 1 इलायची मेरी गिर गई है यहाँ पर, तो वो ख़राब हो गई है, तो यहाँ पर मैं दूसरी इलायची भूनूंगी। इतनी ही जो हम रेमेडी बना रहे हैं ना, यही रेमेडी एक इंसान के लिए सर्दी खांसी को जड़ से ख़त्म करने के लिए काफ़ी है। आपको दोबारा बनाने की ज़रूरत बिल्कुल नहीं पड़ेगी और इससे ही आपकी सारी समस्याएं बिल्कुल ख़त्म हो जाएंगी, क्योंकि ये सिर्फ एक बार के लिए नहीं है। इसे आप 3 से 4 दिन खाएंगे और 3 से 4 दिन में आप देखेंगे पहले ही खुराक से ना आपकी खांसी बिल्कुल ख़त्म हो चुकी है, लेकिन आपको इसे 3-4 दिन खाना है ताकि ये बिल्कुल जड़ से ख़त्म हो जाए। तो यहाँ पर इस अदरक को भी अलटते पलटते हुए बिल्कुल आपको एकदम अच्छे से भून लेना है, बिल्कुल काला जैसा। तो यहाँ पर 2 इलायची 5 लौंग हमारी भून चुकी हैं। इसी तरह से हमारा अदरक भी भुन रहा है। तो जब अदरक भुन रहा है ना, तो अब उसी जगह पर साइड में आप रख दीजिए, जैसे ये अदरक भुन रहा है इसी साइड में आप थोड़ा सा नींबू रख दीजिए। तो यहाँ पर देखिए, मैंने एकदम बढ़िया नींबू लिया है और नींबू को ज़्यादा आधा नहीं काटना है, आधे से भी कम काटना है। जैसे मैं काट रही हूँ ना, बस उतना ही टुकड़ा आपको काटना है। और देखिए, इस तरीके से इसको भी साइड में रख दीजिए, नींबू को भी भुनने के लिए। तो यहाँ पर आपको नींबू भी भूजना है और अदरक को भी भूजना है। तो अदरक हमारा जल्दी से भुन जाएगा क्योंकि पहले से रखा हुआ है पहले से, और इसके स्लाइसेस बहुत ज़्यादा पतले-पतले हैं। तो इसको अलटते पलटते अदरक भुन रहा है, तब तक हम इस नींबू को भी साइड में भूनने देते हैं। तो जब तक मेरा ये भुनकर तैयार हो रहा है, तब तक आप प्लीज़ मुझे कमेंट कर ज़रूर बताइएगा कि आप मेरी वीडियो किस गाँव या किस शहर से देख रहे हैं। साथ ही साथ ये भी बताइएगा कि क्या आपके घर में किसको बहुत ज़्यादा खांसी है, बच्चों को है, बुजुर्ग को है। देखिए, ये जो रेमेडी है ना, इसको 5 साल से ऊपर वाले कोई भी व्यक्ति खा सकता है, चाहे 5 साल से ऊपर के बच्चे हैं, बड़े हैं, बुजुर्ग हैं, कोई भी खा सकता है। कहने का मतलब ये है, छोटे बच्चे भी खा सकते हैं, लेकिन जो ज़्यादा छोटे हैं, जैसे 1.5-2 साल के हैं, तो उनको नहीं देनी है। 2-2.5 साल से ऊपर के बच्चों को आप दे सकते हैं, क्योंकि इसमें कुछ भी ऐसा नहीं है जो नुकसान करेगा। लेकिन छोटे बच्चों के साथ हम कोई भी एक्सपेरिमेंट नहीं करते हैं। तो मैंने भी अपने बच्चों को दिया है, लेकिन वो 2-3 साल से ऊपर के हैं तब जाकर दिया है। तो यहाँ पर अदरक भी भुन रहा है, इसी तरीके से हम इनको भी निकाल लेंगे। तो देखिए, जब भी आप इस रेमेडी को दें तो आप कोशिश कीजिए बाहर की जो दवाइयाँ हैं उन्हें बंद कर दीजिए, क्योंकि जब हमारी होम रेमेडी हम खा रहे होते हैं तो उसका असर आपको देखना चाहिए। और इस रेमेडी को कब खाना है, कितना खाना है, कितने दिन तक खाना है और किसको कितनी मात्रा में देना है, वो सब कुछ मैं आगे आपको वीडियो में शेयर करूँगी। तो वीडियो में एंड तक बने रहिएगा। तो हमारा ये सारा भुन गया है और अदरक को भुनने में थोड़ा सा टाइम लगेगा, तो इसको थोड़ी देर और भुनने देते हैं। तब तक हम क्या करेंगे कि जो हमारा ये सब चीज़ें भुन गई हैं, इनकी प्रिपरेशन कर लेते हैं।
तो यहाँ पर अदरक भी ना, ये जो नींबू है इसको थोड़ा सा तेज गैस से, थोड़ा सा कम गैस से, मतलब स्लो करके कभी फास्ट करके थोड़ा सा इसे जल्दी इसका प्रोसेस कर लेते हैं, क्योंकि इसको भी भूनना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। क्योंकि इसकी जो नींबू का जो मिक्सचर हम तैयार करेंगे, नींबू वैसे खट्टा होता है, ठंडा होता है, लेकिन जब आप इसे इस तरीके से खाएंगे ना तो आपके बलगम को साफ करने में बहुत ज़्यादा मदद करता है। तो नींबू को मैंने जाली पर साइड में रखा रहने दिया है और गैस को कर दिया है बंद। और यहाँ पर ये जितनी भी चीज़ें हैं इनको डाल लेंगे हम खल्लड़ में और इनको बढ़िया से पीस कर एकदम फाइन पाउडर बना लेंगे। इसका अदरक है, चाहे इलायची है, चाहे काली मिर्च है, तो सॉरी लौंग है, वो सारी चीज़ें ना बड़ी अच्छी तरह से पिस जाएंगी। ऐसा नहीं है कि अदरक नहीं पिसेगा, बिल्कुल बढ़िया तरीके से पिस जाएगा। बस आपको इस तरह से गोल गोल थोड़ी देर के लिए घुमाते रहिए और देखेंगे कि आप ये बिल्कुल राख हो गई है इनकी। और इसी तरीके से हमारी रेमेडी बनकर हो गई है तैयार। अब इसको किस तरीके से इस्तेमाल में लें कि आप इसे 1 दिन बनाकर 4 दिन कम से कम आपको खाना है, और यही इतनी ही मात्रा सिर्फ आपकी काफ़ी रहेगी 4 दिन के लिए, आपको दोबारा बनाने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। तो यहाँ पर मैंने पूरी कटोरी में निकाल लिया है और देखिए कुछ हमारा 1 चम्मच के करीब ही हमारा पाउडर बनकर तैयार हुआ है। अब ना तो इसमें अदरक दिख रहा है, ना इसमें लौंग दिख रही है, ना ही इसमें इलायची दिख रही है। और जो हमारा अदरक था, नींबू था भुना हुआ, उसको भी गरम गरम इसमें निचोड़ देंगे। तो देखिए मैंने चम्मच में इसलिए निचोड़ा है ताकि आपको अंदाज़ा रहे कि यहाँ पर हमें 1 चम्मच से भी कम नींबू का रस डालना है। तो अब ये हमने मिला दिया है, सारी चीज़ें आपस में मिल गई हैं। ये हमारी रेमेडी एकदम परफेक्ट हो गई है बनकर। बस अब इसको खाने का तरीका देख लेते हैं। तो यहाँ पर देखिए मैं सारी रेमेडी को एक तरफ कर दूंगी और इसे ना आप ढककर बाहर ही रख लीजिए, फ्रिज में रखने की ज़रूरत बिल्कुल नहीं है। इसे ढककर कहीं पर भी आप रख लीजिए। अब इसमें से आपको ना एक थोड़ा सा, जैसे दौल का दाना होता है ना, पीली वाले दौल का, उतना आपको लेना है बस एक बार के लिए, और बाकी ये जो है इसे ढककर रख देंगे। ये 4 दिन हमारा आराम से चल जाता है। इतना लेने के बाद में अब इसे खाते समय आपको इसमें, जब भी आप खा रहे हैं, खाने की टाइमिंग रहेगी आपकी इसकी बिल्कुल सोते समय। आपको सोते समय खाना है और सुबह सुबह खाना है। और इसको खाने के बाद आपको आधा घंटे तक कुछ भी नहीं खाना है, पानी तो बिल्कुल भी नहीं पीना है। इस चीज़ का आप ध्यान रखिएगा। और इसको शहद के साथ मिक्स कर लीजिए, ठीक है। शहद बस थोड़ा सा डालना है और उसके साथ आपको मिक्स कर लेना है। अब आपको ना गर्म करना है ना ठंडा करना है इसको, कुछ नहीं। जब भी आप खाएं तो इसे थोड़ा सा निकाल कर शहद के साथ मिक्स कीजिए और मिक्स करने के बाद इसे खा लीजिए। तो देखिए मैं आपको खाकर दिखा रही हूँ। कुछ लोग फिर कमेंट करके बोलेंगे कि आपने तो खाया ही नहीं था। हालांकि मुझे ना सर्दी है, ना जुकाम है, ना खांसी है, लेकिन उसके बावजूद ये इतनी गजब की रेमेडी, इसका कोई साइड इफेक्ट नहीं है। तो इसलिए देखिए मैंने यहाँ चम्मच ली है और इस चम्मच को मैं बढ़िया तरीके से इसी तरीके से खाकर आपको दिखाऊंगी, ताकि आपको यकीन हो कि ये रेमेडी इतनी ज़्यादा पावरफुल होती हैं कि इनका इस्तेमाल जितना आसान होता है तो जितना उन्हें बनाना आसान होता है। तो इस तरह से आपको भी घर में अगर किसी को सर्दी खांसी है या उसको हड़कल बहुत ज़्यादा रहती है, बदन में दर्द रहता है, तो उनको ये रेमेडी ज़रूर दीजिए। और इसका कोई साइड इफ़ेक्ट नहीं है। आप इसे किसी को भी, 2 साल से ऊपर के बच्चों को सबको दे सकते हैं, फिर चाहे बुजुर्ग हो चाहे कोई भी हो। तो आई होप मेरी आज की वीडियो आपको ज़रूर अच्छी लगी होगी। अच्छी लगी हो तो लाइक शेयर कीजिएगा, चैनल पर पहली बार आए तो सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। तो चलिए एक ऐसी नई सी अमेजिंग वीडियो के साथ मैं मिलूंगी आपको अपनी नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए बाय बाय।